Hello and welcome to SR Tutors. Today we are going to begin with our seventh chapter, which is a visit to the Cambridge. So in this chapter is a very good chapter and a very interesting chapter though. So this particular chapter talks about two people basically. One who is interviewing, it is basically an interview which is being shown here. So one, the person who is interviewing, and the second, the person being interviewed, and the person who is being interviewed is none other than Stephen Hawking. Stephen Hawking was a great scientist. Okay, so he was a great scientist, he suffered from paralysis, and this was his disability. It was his disability, you can say. And the person who's interviewing is Firdaus Kanga, who is a writer and a journalist basically. So matlab wo lekhak hain aur अखबारों के लिए काम करते हैं, और हु लिव्स एंड वर्क्स इन मुंबई. सो उनकी भी एक डिसेबिलिटी है, दैट ही इज़ बॉर्न विद ब्रिटल बोन्स, और जिसकी वजह से उन्हें भी व्हीलचेयर का यूज़ करना पड़ता है. और स्टीफन हॉकिंग भी व्हीलचेयर का यूज़ करते हैं. तो इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम ये पढ़ेंगे कि कैसे ये दो लोग मिलते हैं और उनके थाट्स एक्सचेंज होते हैं अबाउट वॉट लाइफ इज़ व्हील चेयर पर, वॉट लाइफ इज़ ऑन व्हील चेयर, और नॉर्मल पीपल कैसे रिएक्ट करते हैं डिसेबल्ड लोगों की तरफ. ओके, so disabled is a very wrong word to use these days, because you usually use differentially abled, which basically is a positive term rather than disabled. So you just can keep that in mind. Now Cambridge was a metaphor for England. Now this particular thing is being who's saying this? This all is being said by Mr. Kanga. So Mr. Firdaus Kanga. So he says that metaphor for England, which means that for him England was a representation of Cambridge itself. Okay, no, sorry. I just said opposite. It is Cambridge was his representation of England. It was his metaphor for England. So what happened that he was like, he talks about his meeting with Stephen Hawking, who was was believed to be the worthy successor of Isaac Newton. And basically he is also, you can also remember this and mark this, that Stephen Hawking was the author of A Brief History of Time, which was a bestseller ever, and like it was a very nice book. So you must remember this information about him. So when the walking tour was done, I rushed to a phone booth and almost tearing the cord so it could reach me outside. So this is particularly being narrated by Firdaus, and he says that he picked up the phone and called Stephen Hawking's house, and his assistant picked up. उनके assistant ने phone उठाया, Stephen Hawking के assistant ने, और उन्होंने बोला कि मैं all the way from India आया हूँ और व्हील चेयर पर आया हूँ, और जो कि उनके assistant को लगा कि वो literally अपने आप को खुश करते हुए व्हील चेयर पर से आए हैं. सो वो बोलते हैं कि क्या मैं स्टीफन हॉकिंग से मिल सकता हूँ. सो मैं ब्रिटेन में ट्रैवल्स के बारे में लिख रहा हूँ और उनसे मिलना चाहता हूँ. तो जो उनका सर्वेंट वो बोलता है हाफ एन आवर, 3:30 to 4 के बीच में. तो वो रियलाइज़ करते हैं कि कैसे लोग उनसे एक्सपेक्ट करते हैं. जो फिरदौस हैं वो सोचने लगते हैं कि कैसे लोग उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि स्ट्रॉन्ग होने के लिए उनसे एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन अल्टीमेटली दे आर डिसेबल्ड एंड दे फील दैट इनसाइड देम समटाइम्स. द नेक्स्ट मोमेंट वे रियलाइज कि वो जो इंटरव्यू है वो शुरू हो चुका होता है, और जो फिरदौस हैं वो पूछ रहे होते हैं कि दैट हाउ पीपल वॉन्ट यू टू बी ब्रेव एंड लेकिन हमारे अंदर की चीज़ हमें कुछ नहीं होने देती है, इट फील्स डिसेबल्ड स्टिल इनसाइड. बट आप जैसे लोगों को देखकर जो कुछ अचीव कर चुके होते हैं, उनको देखकर हमें लगता है कि नहीं, देर इज समथिंग मच मच बिग टू अचीव. सो बेसिकली then how much is possible and you reach out further than you ever thought you could. So basically he tells ki ha aapko dekh kar hi logon ko lagta hai ki we can achieve something and be brave. So iska reply jo Stephen Hawking karte hain, wo kehte hain ki that I haven't been brave, main kabhi brave हुआ ही नहीं, मैं कभी ब्रेव बना ही नहीं. तो बेसिकली वो खुद नहीं कहते, उनकी कंप्यूटर वॉइस कहती है, क्योंकि वो खुद नहीं बोल सकते हैं, वो टाइप करते हैं और एक कंप्यूटर की वॉइस बोलती है उनके लिए. वो बोलते हैं कि आई हैड नो चॉइस,
उसके बाद उनकी ये इंटरव्यू जो आगे लॉन्ग जाता है, तो फिरदौस बोलते हैं कि मैं मतलब बिल्कुल चुप हो गया, मुझे बड़ा गिल्टी सा फील हुआ उनसे हर बार क्वेश्चन पूछते हुए, क्योंकि मुझे उन्हें फोर्स करना पड़ रहा था रिस्पॉन्ड करने के लिए, और वो रिस्पॉन्ड भी नहीं कर पा रहे थे ढंग से, बिकॉज इट वॉज डिफिकल्ट फॉर हिम टू एक्चुअली स्पीक, ही कुडंट स्पीक. सो बेसिकली जो कंप्यूटर वॉइस थी वो उनके लिए बोल रही थी, और उनको हर टाइम एग्जॉशन फील हो रही थी, मतलब बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो रही थी, बहुत ज़्यादा थकावट हो रही थी ये सब काम करने में, क्योंकि वो बहुत मुश्किल से वो हल्की सी मूवमेंट हो पाती थी उनकी उंगली से, वो वही कर सकते थे जिसके थ्रू वो कंप्यूटर वॉइस करता था. तो एवरी टाइम फिरदौस फेल्ट दैट ही वॉज डूइंग ही वॉज फीलिंग गिल्टी ऑफ बेसिकली आस्किंग क्वेश्चन टू स्टीफन हॉकिंग, बट ही हैड टू आस्क बिकॉज ही माइट नॉट गेट दिस चांस अगैन. So he says that a lot of people seem to think that disabled people are chronically unhappy. I know that's not true myself. Are you often laughing inside? So he asks Ms. Stephen Hawking ki aksar aisa hota hai ki log disabled people ko sochte hain ki wo matlab अनहैप्पी ही होंगे, हमेशा अनहैप्पी ही रहते होंगे, लेकिन ऐसा भी होता है कि हम अंदर से खुश हो रहे हैं, हम अंदर से हंस रहे होते हैं, लेकिन लोगों को लगता है कि हम हमेशा सैड ही होते हैं. तो लगभग 3 मिनट के बाद स्टीफन हॉकिंग रिप्लाई करते हैं कि मुझे तो लगता है कि मुझे तो बहुत ही मतलब अम्यूजिंग लगता है, बहुत ही ज़्यादा वियर्ड भी कह सकते हैं आप, और बहुत ही अच्छे वे में अजीब लगता है कि जब पीपल व्हेन पीपल स्टार्ट टू पेट्रनाइज मी, ही सेज दिस. सो हेयर बेसिकली व्हाट स्टीफन हॉकिंग मीन्स टू से कि जब पीपल उनकी हेल्प करते हैं, लोग उनकी हेल्प करते हैं और काइंड बनने की कोशिश करते हैं, तो मतलब बेसिकली वो अपने आप को सुपीरियर भी दिखा रहे होते हैं ना कि उनसे वो उनसे बेटर हैं, क्योंकि वो स्टीफन हॉकिंग डिसेबल हैं. तो ये सब उन्हें स्टीफन हॉकिंग को बड़ा ही अम्यूजिंग सा लगता है. तो रिटर्न में जो फिरदौस पूछते हैं दैट एंड डू यू फाइंड इट अनोइंग व्हेन समवन लाइक मी कम्स एंड डिस्टर्ब्स इन योर वर्क. सो मेरे जैसे कोई आपको डिस्टर्ब करता है वर्क में आके, तो आपको अनोइंग लगता है? तो उनका फ्लैश होता है आंसर येस, जो कि वो खुद नहीं बोल रहे होते हैं, उनकी कंप्यूटर वॉइस होती है, पर उनकी हल्की सी स्माइल दिखती है फिरदौस को, और वो उन्हें लगता है कि वर्ल्ड की सबसे सुंदर स्माइल जो है वो ही है, स्टीफन हॉकिंग की है. सो वो उनको एक स्टिल फोटोग्राफ से कंपेयर करते हैं, जैसे उनकी सारी पिक्चर्स जो हमने देखी हैं आज तक वो 3D में डिस्प्ले हो रही हैं, क्योंकि वो ही कैन नॉट मूव. He now he describes Firdaus describes his body and how his disability basically. His head is twisted sideways into a slump. The torso shrunk inside the pale blue shirt. So उनका जो head है वो tilted है एक तरफ बहुत ही मतलब loose सी position में. Torso जो उनका upper body part है वो बिल्कुल ऐसे shrunk हो चुका है, अंदर की तरफ मुड़ चुका है एक pale blue shirt में. Wasted legs हैं उनकी जो कि चल नहीं सकते, that is why they are called wasted. अब आप उनकी eyes की तरफ देखिए तो ऐसा लगता है कि वो कुछ बोलना चाह रही हैं लेकिन वो still हैं, पर वहाँ पर फिर भी कोई बहुत बड़ा और कुछ urgent छुपा हुआ है उसमें. सो बेसिकली ये सब डिस्क्राइब करते हैं, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू मार्क, यू मस्ट मार्क दिस, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर, दिस इज वॉट फिरदौस डिस्क्राइब्स अबाउट स्टीफन हॉकिंग्स फिजिकली. ओके, सो ही ऑल्सो कंपेयर स्टीफन हॉकिंग टू द लैंटर्न विच ग्लोज. सो ही सेज कि वो एक अंदर की जो लाइट होती है वो उसकी तरह है, जो बेसिकली बाहर की बॉडी मैटर नहीं करती बाहर क्या है, लेकिन जो इनर ग्लो है वो मैटर करता है, और स्टीफन हॉकिंग उसी इनर ग्लो की तरह है, और हम सब एक एसेसरी की तरह है, विच इज़ नॉट एसेंशियल, इट इज़ एक्स्ट्रा. ओके, सो दैट इज नाउ ही आस्क्ड दैट व्हाई डू यू थिंक इज द बेस्ट थिंग अबाउट बीइंग डिसेबल. उन्हें लगता है कि वो फिर दोस्त पूछते हैं कि आपको क्या लगता है कि सबसे अच्छी बात डिसेबल होने की क्या है. तो स्टीफन हॉकिंग कहते हैं कि मुझे नहीं लगता शायद कुछ भी अच्छा है डिसेबल होने के बारे में. सो फिर दोस्त बोलते हैं नहीं, मुझे लगता है कि शायद हमें काइंडनेस के बारे में पता चलता है कि दुनिया में काइंडनेस भी है. सो ही सेज येस, लेकिन सिंस वो उनकी खुद की वॉइस नहीं होती, तो फिरदौस इज नॉट एबल टू फाइंड आउट कि वो किस टोन में कहा है उन्हें एंड हाउ कितनी एक्साइटमेंट के साथ वो येस कहा है, एग्री करते हैं. सो हर टाइम फिरदौस बोलते हैं कि जब भी मैं अपनी चेयर में शिफ्ट हुआ, इधर उधर टर्न किया, मैंने अपने टाइम की तरफ देखा, तो मैंने बस ये देखा कि मैं अपने हाफ एन आवर का हर एक पल हर एक मिनट वेस्ट ना करूँ उसको, लाइक आई शुड मेक इट काउंट. ओके, सो उन्हें काफ़ी रिलीफ भी फील हुआ उनकी बॉडी की पॉसिबिलिटीज को लेके. सो देन वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट पेज वेयर इट इज टोल्ड दैट आई टोल्ड हिम हाउ ही हैड बीन एन इंस्पिरेशन बियॉन्ड क्लिच फॉर मी एंड श्योरली फॉर अदर्स. डिड दैट
थॉट हेल्प हिम. सो वो पूछते हैं कि मतलब जैसे आप मेरे लिए इंस्पिरेशन हो औरों के लिए भी है, तो क्या ये थॉट आपको हेल्प करता है किसी तरह से? तो स्टीफन हॉकिंग कहते हैं नो. एंड फिर दोस्त थिंग्स दैट हाउ फुलिश, वो कितने बेवकूफ़ हैं जिन्होंने ये क्वेश्चन पूछा, क्योंकि जिसकी बॉडी एक ऐसे क्लॉस्ट्रोफोबिक मीन्स एक बहुत ही स्मॉल सी जगह जिसमें बहुत सफोकेशन होती है वैसे बन चुकी है, और वो और ज़्यादा बनती जा रही है, वो जगह कम होती जा रही है, वो सफोकेशन बढ़ती जा रही है. ऐसे में किसी और का आपकी तरफ हंसकर इस तरह देखना कि आपका जिंदा रहना उन्हें पसंद करता है, आपको किसी तरह की कोई मोटिवेशन नहीं दे सकता. सो वो आगे पूछते हैं फिर दोस्त की ऐसी कोई एडवाइस है जो आप डिसेबल लोगों को देना चाहेंगे जो शायद उनकी लाइफ बेटर बनाने में हेल्प करे. तो वन, नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर, दैट दे शुड कंसंट्रेट ऑन व्हाट दे आर गुड एट. आई थिंक थिंग्स लाइक द डिसेबल्ड ओलंपिक्स आर अ वेस्ट ऑफ टाइम. सो उन्हें लगता है कि उनको उस चीज़ पर फोकस करना चाहिए जिसमें वो अच्छे हैं, और उनके अकॉर्डिंग जो डिसेबल्ड ओलंपिक्स है वो एक वेस्ट ऑफ टाइम है. वाई? बिकॉज वो लोगों को कहीं ना कहीं उनके अकॉर्डिंग ऐसा है कि लोगों को जो उनके अंदर अच्छा है वो उसको ज़्यादा बेसिकली उस चीज़ को अकम्प्लिश ज़्यादा करना चाहिए, उसको ज़्यादा अच्छा बनाने की और कोशिश करनी चाहिए, रादर देन वहाँ जाना जहाँ पर जो एक वेस्ट ऑफ टाइम प्रूफ हो सकता है. सो फिर दोस्त बताते हैं कि हाँ, एग्री टू यू ऑन दिस, स्पेनिश गिटार मैंने बजाया और वो मेरे से भी बड़ा था, एंड आई रिमेंबर मैंने उसको कैसे अनस्ट्रिंग किया था. सो ही टेल्स दैट. उनका हाफ एन आवर अप हो चुका होता है और फिर दोस्त वहाँ से जाने वाले होते हैं. वो बोलते हैं कि आई थिंक आई हैव अनॉयड यू इनफ, मतलब मैंने शायद आपको बहुत परेशान कर दिया होगा, सो अब थैंक यू फॉर. जैसे वो उठते हैं तो स्टीफन हॉकिंग कहते हैं कि रुक जाओ, ठहर जाओ, थोड़ी चाय लीजिए या गार्डन में जाएंगे. तो वो गार्डन में जाते हैं. स्टीफन हॉकिंग से ज़्यादा बात नहीं होती उनकी वहाँ पर, क्योंकि जो सन है वो उनके जो स्क्रीन है कंप्यूटर वाली उस पर पड़ रही होती है, तो दे कुड नॉट स्पीक मच. सो जो गार्डन होता है वो बहुत बड़ा होता है, वहीं पर वो हाफ एन आवर बिताते हैं. तो बेसिकली वो हाफ एन आवर ख़त्म हो जाता है एक घंटे, मतलब एक घंटे बाद जब हाफ एन आवर इंटरव्यू का हाफ एन आवर यहाँ पर, तो वो जब जाने लगते हैं तो वो सोचते हैं फिर दोस्त की आई कैन नॉट किस हिम और क्राई. सो वो उनको किस नहीं कर सकते, वो उनको क्राई नहीं कर सकते, तो वो बस उनके शोल्डर पर हाथ रख देते हैं और वो अपने व्हील चेयर के साथ समर इवनिंग में बाहर निकल जाते हैं. सो वो पीछे मुड़कर देखते हैं, उन्हें पता है कि स्टीफन हॉकिंग वेव कर रहे हैं जबकि वो फिजिकली नहीं कर रहे थे, बट फिर दोस्त कैन फील फ्रॉम इनसाइड दैट येस ही वॉज वेविंग एट हिम. वो डिसेबल्ड हैं इसलिए कर नहीं सकते, बट फिर दोस्त फेल्ट इट इनसाइड हिम दैट ही वॉज डूइंग दैट. सो उनको देखकर फिर दोस्त को ऐसी फीलिंग आई दैट ही वॉज द ब्रेवेस्ट सेल्फ, उनसे ज़्यादा ब्रेव कोई नहीं है. एंड द वन आई वॉज मूविंग टूवर्ड्स, द वन आई हैड बिलीव्ड इन फॉर सो मेनी ईयर्स अलोन, आई न्यू दैट जर्नी वॉज ओवर फॉर नाउ. सो उनको पता चलता है कि हाँ, उनकी मीटिंग खत्म हो गई, एंड ही वॉज द मोस्ट ब्रेवेस्ट, मोस्ट ब्रेव मैन, ब्रेवेस्ट सोल ही एवर मेट. So this is written by Firdaus Kanga from Heaven on Wheels. That is about this chapter. With this, the chapter ends. Hope it helped you out. Thank you. If you like the video, please like, share and subscribe the channel, and thank you for watching.